हाय फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आपका गीत एंड ट्रिप में। आज हम देखने जा रहे हैं कि Lenovo IdeaPad 330S15i-KBD लैपटॉप की हार्ड डिस्क कैसे निकालें। सबसे पहले आप इस सारे स्क्रू को निकालें। दोस्तों, इस लैपटॉप में आपको 1 TB की हार्ड डिस्क, 8 GB की DDR4 रैम और Intel Core i5 8th जनरेशन का प्रोसेसर मिलता है और आपको 720p HD कैमरा भी मिलता है। सारे इसको निकाल ले। इस पट्टी के नीचे भी एक बार जरूर चेक कर ले, क्योंकि कई बार इस पट्टी के नीचे भी स्क्रू होते हैं। यहाँ तो नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन आप एक बार जरूर चेक कर ले। आप इस पट्टी को लगा ले, अच्छी तरह से लगाइए। अब फ्लैट स्क्रूड्राइवर से बेस कोर को निकालें। अगर आपके पास स्क्रूड्राइवर नहीं है तो आपके पास अगर ATM का एक्सपर्ट कार्ड होगा तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। अब बेस कोर को निकाल ले। दोस्तों, इसमें विंडोज 10 की ऑपरेटिंग सिस्टम होती है। अभी हमें बैटरी की पावर केबल को डिसेंड करना है। देखिए, इसे खींचकर निकाल ले। अब ये जो ब्लैक कलर का कवर दिखाई दे रहा है ना, उसके सिर्फ स्क्रू निकालना है हमें, उसे नहीं निकालना, सिर्फ स्क्रू को निकाले। अब हार्ड डिस्क के भी स्क्रू निकाले, दोनों स्क्रू को निकाले। अब इस कवर को ऊपर उठाकर हार्ड डिस्क को खींचकर बाहर निकालें। तो इसी तरह से हम Lenovo IdeaPad 330S15i-KBD लैपटॉप की हार्ड डिस्क निकाल सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।